भाई दोस्तों अपनी ट्रेन चल पड़ी है। हाँ सही कहे, कोई हाथ में लेके जाता रहेगा सारी ने सही कहे। मेरा तो उतर गया भी नहीं बाजा सागर पड़ेगी। ये भाई 2 दिन के अपने पार्टनर है, नहीं मेरा कौन कौन कितना है, 5 फेरा पाट जाए तो बता देंगे। ठीक है ले भाई जल्दी सोट दी है। यो खाना आ गया भाई, यो राइस तो देख लो कि रहा है हम अपने भाई। यो भाई इनका मटर पनीर है, 1-2 पनीर के पीस डूब रहे दिख रहे हैं बस। अरे दाल में भाई ऊपर पानी आ रहा है, नीचे 2 थोड़ी बहुत है पानी रहेगा, दाल को नहीं मैं। अरे भाई ये रोटी है भाई, ये रोटी यो साइज देख दो भाई, घोड़ाई का तो नाम नहीं कितना भी है। यो सिस्टम है 120 रुपये में भाई सारे ये तो मतलब दिख रहा है।